अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। उम्मीद है तमाम दोस्त भाई खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कि पेरेंट्स किस उम्र में जो है लकड़ी पर बिठाना चाहिए। तो इस वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है और कमेंट्स में अपने राय का इज़हार ज़रूर देना है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि ये रा के चिक्स भी लिए हुए हैं और ये वक्त के साथ साथ मैं इसको ट्रेनिंग भी देता रहता हूँ ताकि इनकी जो है ना ग्रिप मज़बूत हो जाए और इसकी सेहत की जो है ख़ास ख्याल रखा जाए, क्योंकि खाने के साथ साथ इनकी ग्रिप भी मज़बूत हो जाए तो वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल और अच्छे तरीके से इनकी ग्रोथ हो जाती है।